खुद का ब्रांड है और ब्रांड का नाम क्या हो तो कंस करको। ये सब होममेड चॉकलेट्स जो ना खुद बना रही। आओ विजिट करो हयात इवेंट्स में। हयात इवेंट्स में कहाँ तो C28 के पास और लेते जाओ और मज़े से ज़िंदगी माशाल्लाह। तो फर्स्ट तो इनके स्पाइसेस देख लो। ऑनियन है, टमाटो है, कोरिएंडर है, कैरेट है, चिकन चॉप्स है, और फ्रेंच फ्राइज है, टैंगी लेमन है, कुकुम्बर है, और यहाँ दो फ्राई पैन थी। ये मेयोनीज नहीं, और ये पूरे होममेड मेयोनीज। ओके, एगलेस। ठीक है। पूरे एगलेस मेयो, Okay. ऑयल फ्री, इसमें ज़्यादा ऑयल यूज़ कर को नहीं, इसमें आपको मिल्क यूज़ कर को हिंसो और घर में बना को हिंसो। ये पूरे सॉसेजेस ये पूरे कटिंग हमेज कर को हिंसो घर में फुल हाइजीनिक मेंटेन कर को ही। ऑयल पे आपको इसमें सनफ्यूर यूज़ कर को हिंसो पूरा हैंड्स फ्रेशली ले लेगा को तुम्हारे आंखें के सामने प्रिपेयर कर को बना को हमें दे रही है। एक नया कॉन्सेप्ट है जो आउट ऑफ चल था, तो हमारे स्टॉल के सिवा ये काम भी दूसरा नहीं मिलने को है। कस्टमाइज कर को देती हैं, चिकन डाल को देती हैं, तुम्हारा पसंद है वो दाल को देती। अब हेल्थ कॉन्शियस रहे वाले हैं तो सिर्फ सलाद के साथ दाल को देखो तो सलाद के साथ भी बना को देती। चिकन लवर्स को चिकन, फ्राइड लवर्स को फ्राइड, तो वैसा बना को देती। हाँ, स्टार्ट करो। जॉन पेरी पेरी तो मैं हमारा ऑयल्स भी देख सकती हैं। एक में सिर्फ जो वेजिटेरियन कस्टमर्स हैं उनको इसमें तल को देती, जो नॉन वेज वाले हैं तो इनको इसमें तल को देती। दो भी मिक्सअप नहीं कर रही ऑयल्स। और ये फ्रेशली रोज़ सॉसेजेस प्रिपेयर कर रही हैं, सो फ्रोज़न नहीं, चाहे तो छीको दे सकती, फ्रोज़न क्या भी नहीं रखो ही, ऐसा फ्रेशली प्रिपेयर्ड नॉर्मल टेम्परेचर में ही। तब का तब आज ही का आज ही खाली कर दे रही, दूसरा रेफ्रिजरेट करना कुछ भी नहीं करना। वो खड़ा आ रहा चीज़ मेयो, चीज़ में पेरी पेरी मेयो, चीज़ मेयो, पेरी पेरी मेयो, तंदूरी मेयो, तंदूरी मेयो। दली मेयो। तो ये डेजर्ट का नाम क्या है? डेजर्ट लोडेड चिप्स। ओके। चिकन एंड फ्राइज। ये डेजर्ट में हमारा ये डेजर्ट है, ये बेस्ट ऑफ वाला, ये ओरियो एंड स्ट्रॉबेरी, और हमारे पास कुनाफा भी मिलता है। कुनाफा भी है और ये होममेड चॉकलेट्स है, ये भी पूरा घर में बना रही हैं। वाला भी आता, ये जाको ब्रांड। ओके, हमारा इंस्टाग्राम पेज भी है, बोलो आपका इंस्टाग्राम पेज है। कंस द स्वीट ट्रेजर करके, KNZ कंस द स्वीट ट्रेजर, और एक एनी टाइप ऑफ कस्टमाइजेशन कुछ भी है तो आप करा सकते हैं। पूरा मिक्सअप करको खा को देखो, समझ में आता है। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है वेज डेजर्ट में है, वेज बर्गर, डेजर्ट टॉप क्वालिटी और टॉप रेटेड का। ऐसा नहीं कि हमें व्लॉग बनाने बोल को इनकी चीज़ अच्छी है, ऐसा नहीं, चीज़ ज़बरदस्त है। वेरिएशन माशाल्लाह, चिकन है इसमें, वेज मोमोज और फ्राइज है, फ्राइज है, 3 टाइप के मेयोनीज थी, वेजिटेबल्स है, और ये अलग है, अमेरिकन स्टाइल क्रीमी ऑनियन की जो चिप्सा थी। ये लोडेड चिप्स है, इसमें आपको चिकन एंड फ्राइज मिलता है, मतलब ओनली फ्राइज। इसमें ऑप्शंस हैं। अगर तुम्हें हेल्दी वर्जन जाना चाहती हैं तो हमें पूरे सलाड्स तल को देती हैं उसमें,
पूरे सलाद जो हैं कि वो अगर नहीं हमें चिकन लवर्स हैं तो चिकन डाल को देती, फ्राइज चाहिए तो फ्राइज डाल को देती, दो भी चाहिए तो दो भी डाल को देती, वैसा। हमारे पास भी ट्राई करते कहाँ लाइटर कहाँ जबरदस्त Mayonnaise loaded chicken with some spicy lace. कैसा टेस्ट? मेयोनीज का टेस्ट तो लाजिमी आ रहा, उसके साथ साथ चिकन का टेस्ट भी आ रहा। एक नहीं दो नहीं, एक नहीं दो नहीं, 3 टाइप के मेयोनीज डाले सब। 3 टाइप के मेयोनीज, मालूम नहीं हो रहा इसमें 3 टाइप के मेयोनीज में वक्ता अच्छा लजीज तरह का टेस्ट आ रहा। और इसमें जो चिप्सा हैं, जो इनबिल्ट चिप्सा हैं जिसके ऊपर उन्होंने अपनी कारीगरी दिखाई, इसमें फ्रेंच फ्राइज़ वगैरह डाल को चिकन डाल को बनाई, उसका तो टेस्ट लाजमी ज़बरदस्त है। ज़बरदस्त आ रहा। आओ तुम्हें विज़िट करो, कंज करें और ज़बार को खाते रहो, ठीक है। ऐसे ही वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और